हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल। स्वागत है आपका विशेष ऑपरेटर चैनल में। तो आज देखते हैं क्या काम मिला है हमें साइट पर। आज हमें ये काम दिया है मिट्टी फिलिंग करने का। ये जो बरसात के कारण जो पानी आया था इसके दौरान ये मिट्टी कट गई थी, तो ये फिर से हमें मिट्टी फिलिंग करनी है इसके बराबर से। ये सब हमें मिट्टी फिलिंग का काम मिला है। आज आपको दिखाते हैं। मिट्टी का डंपर आ गया है भर के, तो अब ये मिट्टी खाली होगी। यहाँ पर डंपर खाली कर रहा है, ये हमें यहाँ फिल करनी है। ये जो खाली जगह है यहाँ पर फिल करनी है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर हमारा डीवीएम का काम भी चल रहा है। ये देख सकते हैं सामने, ये डीवीएम का भी काम चल रहा है। आगे बढ़ाइए। चलिए अब इस मिट्टी को फिल करते हैं, शुरू करते हैं।